हे दोस्तों, वेलकम माय चैनल तरुण मैकेनिकल ब्लॉग। ये देखिए, ये है एक्सपल्स 2B। तो इसका प्रॉब्लम क्या है, इसका क्लास से साउंड कर रहा है, जो क्लास का साउंड है गाड़ी चलाने के बाद साउंड करता है। तो चलिए इसको हम खोल के दिखाते हैं, इसका असल में प्रॉब्लम क्या हुआ है। तो चलिए दोस्तों, अंदर खोल के आप लोगों को दिखाते हैं। ये देखिए, इसका क्लास का नाट तो हम पूरा खोल दिया, अभी क्लास के पूरा हाउसिंग को भी खोल दिया। अभी देखिए, तो देखिए इसका हालत कैसा हुआ है। इसका हाउसिंग जो है वो भी प्ले हो गया और अंदर से इसका बेयरिंग भी ख़राब हुआ है। तो इसका बेयरिंग लगाने के लिए क्या करना है, पूरा इंजन को खोलना पड़ेगा। तो चलिए पहले इसको ऊपर से आपको खोल के दिखाते हैं कि कौन सा बेयरिंग ख़राब हुआ है। तो चलिए मेरे साथ बने रहिए, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि कौन सा बेयरिंग अभी खोलना पड़ेगा हमको, वो दिखाते हैं आप लोगों को। तो दोस्तों देखिए, ये वाला है वो बेयरिंग जो ख़राब हुआ है। ये देखिए, ये कैसे ये एक्सेल कैसे हिल रहा है। तो इसको हमें खोलना पड़ेगा, पूरा इंजन खोल के इसको बेयरिंग जो है उसको फिटिंग करना पड़ेगा। तो ये देखिए, इसको खोलने से पहले क्या क्या करना होता है वो भी दिखाता हूँ आप लोगों को। जब इसको आप लोग खोलेंगे, तब खोलने से पहले यहाँ पे इसका बगल में जो पिनियम है, 2 पिनियम होता है, उसको भी आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। ये ऐसे ही नहीं हिलना चाहिए, बाद में दिखाऊंगा मैं। तो ये वाला जो पिनियम है, ये 2 पिनियम जो है, ये वाला एक, और इसका बगल में जो है इसका 2 टिक मार्क होता है। तो 2 टिक मार्क एक साथ होना चाहिए। ये देखिए, मैंने टिक मार्क को एक साथ कर दिया। ये आप लोगों को ये टाइमिंग होता है, इसको आप लोगों को देख के लगाना पड़ता है। खोलने के टाइम भी आप लोगों को देखना पड़ेगा कि टाइमिंग ठीक है कि नहीं है। अगर टाइमिंग ठीक नहीं रहेगा तो गाड़ी का इंजन एक बार स्टार्ट देने से पूरा गाड़ी इंजन टूट जाएगा। तो चलिए मैं पूरा इंजन खोल के आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये देखिए, इसका इंजन पूरा खोल दिया हमने। तो अभी इसका जो बेयरिंग है, बेयरिंग कौन सा ख़राब हुआ है वो आप लोगों को मैं दिखाऊंगा। तो चलिए मेरे साथ बने रहिए, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देखिए, पूरा इंजन खोल दिया मैंने। तो अभी इसका जो बेयरिंग है, ये 10 नंबर बोल्ट लगा हुआ है, इसको भी खोल के इसका बेयरिंग निकालना पड़ेगा। ये देखिए, बेयरिंग का पूरा हालत ख़राब हुआ है। तो ये 10 नंबर 2 बोल्ट खोलेंगे। ये लूज कर दिया मैंने, लूज करके रखा था। तो इसको खोल देते हैं। इसको खोल के इसका जो बेयरिंग है, बेयरिंग को हम चेंज कर देंगे। ये देखिए, तो ये आ गया हमारा बेयरिंग, खोल के हाथ में आ गया। तो अभी इसका नया बेयरिंग भी लाए हैं, उसको भी दिखाएंगे आप लोगों को। ये वाला इसका बेयरिंग, तो इसको हम फिटिंग करके इसको गाड़ी में हम इंस्टॉल कर देंगे। तो पूरा गाड़ी हो जाएगा फिटिंग। तो चलिए देखते रहिए। तो चलिए देखिए वीडियो को। इसे जो बेयरिंग है, बेयरिंग को हम फिटिंग कर दिया। तो अभी इसका जो केसिंग है, इसका पूरा इंजन भी फिटिंग करेंगे हम। फिटिंग करके गाड़ी में उठा देंगे। तो चलिए देखते रहिए। ये हो गया। तो चलिए देखिए, पूरा इंजन का फिटिंग करके गाड़ी में पूरा फिट कर दिया इंजन को। तो अभी इसका जो टोटल बॉडी है, इसका टोटल बॉडी का हालत देखिए कैसा हुआ है। पूरा कचरा जमा हुआ है इसमें। तो इसको भी हम पूरा वॉश कर देंगे। इसको पूरा वॉश करके उसके बाद हम इसको फिटिंग कर देंगे। फिटिंग करके गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। तब क्या होगा, तब गाड़ी चला के पूरा नया जैसा फीलिंग्स आएगा। ये देखिए इसका हालत कैसा हुआ है। तो इसको क्लीन करने के बाद देखिए, ये इतना सारा आया है कचरा। तो इसको देखिए क्लीन कैसा होता है। ये देखिए पूरा क्लीन हो गया एकदम। तो अभी पूरा इसको भी हम अभी गाड़ी में फिटिंग कर देंगे। फिटिंग करने के बाद स्टार्ट करेंगे। तो चलिए देखते रहिए। इसके बाद हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे फिट करके। तो अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़।